जैसा कि आप देख सकते हैं, राजस्थान में पिछले 1 महीने से लगातार होती तेज़ बारिश के कारण, जिसे रेगिस्तान का सागर कहा जाता है, वहां पर जगह जगह पानी का सैलाब बह निकला है। अभी आप देख पा रहे हैं मासी नदी काफ़ी दशकों के इंतज़ार के बाद अपने फुल शवाब और प्रवाह में तेज़ बहाव के साथ लबालब पानी की रफ्तार के साथ बह रही है। देखिए इसका शानदार नज़ारा, 1 फीट से ज़्यादा की इस पर चलती हुई चादर और फुल वेग प्रवाह के साथ संपूर्ण नदी क्षेत्र के पाट के साथ ये मासी नदी विकराल रूप को धारण करते देखिए किस प्रकार से बह रही है। ये शानदार नज़ारा